कीचड़ में पैर रखोगी तो धोना पड़ेगा, ड्राइवर से प्यार करोगी तो रोना पड़ेगा। हंस मत पगली, प्यार हो जाएगा। छोड़ो अफवाहें, लगाओ वैक्सीन, भागेगा कोरोना, जिंदगी बनेगी हसीन। हॉर्न ओके प्लीज। मजेदार स्लोगन, रंग बिरंगी तस्वीरें, भड़कीले रंग, चमकीली झालरें और लहराते परांदे। आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों? सिंपल भी तो रखा जा सकता था ना। पर इसके पीछे पूरा का पूरा एक साइकोलॉजी का चैप्टर है।